अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन जी, जैसा कि आप देख रहे हैं मैं इस टाइम तुर्की के शहर सिरकेजी में मौजूद हूँ। ये इनका बहुत ही प्यारा एरिया है, इसे एमिनोनो के नाम से भी पुकारते हैं। और यहाँ पे टूरिस्ट मुकाम जो है सबसे ज़्यादा जो ना टूरिस्ट इधर आते हैं। ये मेरे पीछे आप देख भी सकते हैं। और ये देखें, ये इधर बैक साइड में मेरे समुंदर है। और जनाब देखते हैं इधर से जो ना शिप चलते हैं जो मुख्तलिफ बीचेस पे जाते हैं। और मुख्तलिफ सिटी हैं जो लिंक है तुर्की के इसके साथ, ये समुंदर के साथ। उधर से वो बैठते हैं और वो जो ना अपने जहाँ जहाँ टूरिस्ट प्लेस है उसको उधर है, अदलर बीच है और काफ़ी ज़्यादा सिटीज़ हैं जो यहाँ से लिंक हैं समुंदर के साथ। तो बाय शिप जो है ना यहाँ से वहाँ जो है जितनी भी हैं टूरिस्ट लोग जो हैं वो इधर से सफ़र करते हैं। मैं आपको पूरा व्यू दिखाऊंगा इनका, बहुत ही अच्छा नज़ारा है। इस टाइम हल्की हल्की बूंदाबांदी भी हो रही है। और ये देख रहे होंगे आप पीछे शिप भी जो है आपकी मंजिल की तरफ रवाना हो रहा है। ये सारा एरिया है, ये दूसरी साइड पर ट्रेन वगैरह भी चल रही है। बहुत ही प्यारा व्यू है। और आप जब भी तुर्की में आएँ विज़िट करने के लिए तो एमिनोनो ज़रूर तशरीफ़ लाएँ। आपको बहुत जो है ना देखने को अच्छा व्यू मिलेगा। थैंक यू सो मच। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। मैं हूँ मोहम्मद इमरान और मेरा यूट्यूब चैनल है इमरान म्यूज़िक चैनल। हैव अ गुड डे।